तो हेलो भाई, देख सकते हैं सोनालिका 50 HP जॉन डियर न्यू हॉलैंड। ये हो गया पावर ट्रक 434 पावर ट्रक 50 HP पावर ट्रक 42 HP पावर ट्रक हो गया 60 HP महिंद्रा कोई सा भी, सब 2024 और 23 22 20 मॉडल का है। गाड़ी अच्छा कंडीशन का है। आप अगर ख़रीदना चाहते हो तो वीडियो में कमेंट करें, मैं इसका नंबर भेज दूँगा। ये पूर्णिया जिला का गाड़ी। फर्स्ट ओनर कराना चाहते तो भी ओनर हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। आपका सिविल अगर सही है तो 20,000 डाउन पेमेंट में गाड़ी दे सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है।